from Ram Raksha Stotra. In Ram Raksha Stotra, there is one wonderful glorification of Lord Ram. And there are all the seven, you know, eight cases are used. Prathama, subjective case, objective case, like that. All these are there. Ramu Rajamani Sadavijayate, Ramam Rameshama. So she meticulously remembered all the verses glorifying Ram, and very beautifully she told to Gurudev. Then Gurudev said, very fine, your glorification of Ram was very nice. But remember one thing, that Lord Ram is actually, he didn't even keep Sita with him. When one washerman, his wife had stayed outside the home. So that time, one night she spent outside somewhere. When she came back early in the morning, washerman said, I'm not going to accept you as my wife anymore. I'm not like Lord Ram, that his wife stayed 365 days in the prison of Ravan, and he accepted her. So I'm not going to accept you like that. I'm not Ram. So there were some spies. There were three spies Ram had sent to see what the subjects are thinking. Because the king's job is to make sure that what is going on in the kingdom. So the first spy came. Lord Ram said, everything is okay. Yes, everyone is glorifying you. There is no famine anymore. Tremendous rain. Lot of produce. Everyone is very rich. Everyone is happy. The second spy came. And he said, yes, everyone is glorifying you. You are glorifying your wonderful character. And you regard all women as your mother and everything. Then the third spy came and he was very, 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 very depressed. Then Lord Ram said, wait a minute, why you are so depressed? Why your face is so morose? He said, the problem is that I'm just like that. Ram said, no, don't hide anything from the king. If the spies don't report the matter to the king, then that kingdom will be destroyed in any moment. So reveal your heart to me. And he said, today one washerman was criticizing. He's telling me that Lord Ram, he kept his wife, although she stayed with Ravan for 1 year. So I'm not accepting you because you stayed one night outside. So, but I'm not like Lord Ram, so generous that I'll accept my wife back, although she spent one night outside. He accepted although she spent 1 year outside. Hearing that, Lord Ram became very distressed. He said, the subjects have no confidence in me. So how will I be able to rule them? So to teach them an example and to create confidence about me in my heart, he immediately called Bharat. Bharat, come here. Bharat. And Bharat said, what is that? He said, tomorrow morning, early morning, you should tell Sita that we'll go and come to Valmiki Rishi's ashram. And I will drop you to Valmiki Rishi's ashram because for many, many days you have not had darshan of any sadhus and you have not met the Guru Patni's wives of Valmiki and other great sages. So please be ready tomorrow morning. We'll go on pilgrimage and we'll come back. You should tell lie like this and you should take away Sita and drop her in the forest. No, first Bharat. Yeah. First Bharat. And hearing that, Bharat simply fainted. Never and never. And he never woke up after that. Simply fainted. Then he called Shatrughna. He told Shatrughna, you have to do this job. And hearing that, Shatrughna completely, as if thunderbolt has hit his head, and he fainted. Then he called Lakshman. Hey Lakshman, come here and tomorrow morning you have to drop Sita in the forest. Lakshman somehow composed himself, you know. Almost fainted, but he composed himself. And he said, why me? Why me only, you know? Why this misfortune is coming upon me? He tried to persuade Lord Ram so much, but Lord Ram was adamant. And next day morning, he told Sita that, you know, you have to go to the forest. Sita said, very nice. As so many days, I am missing these wives of the sages. I want to see the take the full dust of these sages. And then he dropped Sita to the forest and he returned. And he returned without Lord Ram, without Sita. So Gurudev said that he did not even keep Sita. He did not even keep Sita. What? How will he keep you? And you are just a sadhak bhakta, you know, sadhan siddha. What will keep you? He didn't keep her consort with him. He said, Gurudev said, worship Krishna instead. Krishna will not abandon any of his devotees.
is told that Krishna told gopis that na paraham nirvadya sangyujam so sadhu krutyam vibhudavishya ya ma bhajan prajara grihashin pala samushin papariyasa. You abandon your family members, sons, your relatives, husbands. I cannot even give up a small devotee. So Krishna has that sense of possessiveness, even more than that. इसमें जो बताया गया है कि राम जी का जो सेवा किया है, राम ने लक्ष्मण का सेवा किया है, लक्ष्मण ने राम का सेवा किया. परम गुरु जी कह रहे हैं कि राम ने कैकेयी को जो वचन दिया था, वो वचन का वचन के कारण उन्होंने राम जी को वन में भेज दिया, वन को भेज दिया. मगर वो वचन को ठुकरा नहीं पाए, यानी दशरथ महाराज जी का प्रेम उतना गाढ़ा नहीं था. वसुदेव जी ने क्या वचन दिया था कंस को, मेरा आठवां संतान यदि लड़का होगा तो तुमको ला के दे दूंगा, तुम जो करना चाहो करो. और जैसे लड़का पैदा हो गया उसको नंद गोकुल में लगे गए, है ना. तो इसका मतलब है कि जो प्रेम है, जो इनका प्रेम है, वसुदेव महाराज का ज़्यादा गाढ़ा है. सो दशरथ महाराज हैड ऑल्सो प्रॉमिस्ड दैट टू कैकेयी that I will give two benedictions. When she asked very horrendous benedictions, he could not refute those benedictions. Because his love and affection, sense of possessiveness for Lord Ram was not so strong. But Vasudeva Maharaj had also given promise to Kamsa that when I beget 8 male son, I will bring to you. But what happened to that promise when the son was born? He simply ignored that promise and took the Krishna to Nanda Gokul. So Param Gurudev is telling that the love and affection of Nanda Maharaj is far more stronger and thicker than love and affection of Dashrath for Lord Ram. और एक वशिष्ठ बताया है कि कौन किसकी सेवा करता है. देखिए राम लक्ष्मण ने जितनी राम की सेवा नहीं की उससे भी ज़्यादा सेवा राम ने लक्ष्मण की. चिंता हरदम राम को रहती थी कि मेरे छोटे भाई को कुछ ना हो जाए. जब इंद्रजीत ने बाण मार दिया उसके कारण लक्ष्मण बेहोश हो गए तो उस समय में राम जी रो रहे थे कि बोले बीवी मर गई तो दूसरी बीवी शादी करके दूसरी बीवी लेके आ सकते, और भाई मर गया तो दूसरा भाई नहीं ला सकते. ऐसे करके रो रहे थे. बोले बीवी तो कहीं आ जाएगी मगर भाई नहीं आएगा, इसलिए रो रहे थे. तब जो है फिर एक सुषेण नाम के वैद्य थे, शायद अश्विनी कुमार का अवतार थे. वो सुषेण को पूछा कि कैसे उनको होश आएगा, तो बोले जाओ और संजीवनी बूटी लेके आओ. तो संजीवनी बूटी लेने के लिए हनुमान जी को भेजा. जब हनुमान जी को वहाँ भेजा तो वहाँ वो जो बहुत बड़ा पर्वत था, वो पर्वत पर संजीवनी बूटी थी. तो वहाँ पर एक तालाब था, तो वहाँ पर कालनी भी बैठा था. ये कालनी भी जो है साधु का वेश धारण करके बैठा था. हनुमान जी ने जाकर उसको प्रणाम किया तो उसने जो कालनेमी था उसने हनुमान जी को कहा कि भाई कुछ मंत्र वंत्र लिया भी किसी गुरु से, अभी तो मंत्र नहीं लिया. तो बोले जाओ नहा धोकर आओ, तिलक लगा कर मैं तुमको मंत्र देता हूँ. हनुमान जी साधुओं का बड़ा आदर करते थे. तब हनुमान जी नहाने गए तालाब में, तो वहाँ कुछ मगरमच्छ थे. वो मगरमच्छ तो उनको स्पर्श हो गया हनुमान जी का, तो सभी अप्सराएं बन गई. तो अप्सरा कहने लगी वो जो कालनेमी बैठा है वो तो साधु है ही नहीं, वो तो बड़ा राक्षस है, वो तुमको खाना चाहता है भिक्षा के बदले में. हाँ, कपट वेश धारण किया. तब हनुमान जी को थोड़ा आशंका हो गया था क्योंकि वो कालनेमी ने उनको अपना कमंडल दे दिया था. वो अपना कमंडल और अपनी माला किसी को देनी नहीं चाहिए, क्योंकि हम परिक्रमा कर रहे हैं, हमारा कमंडल भी परिक्रमा कर रहा है, हमारी माला भी परिक्रमा कर रही है, ठीक है ना. अपनी माला, अब माला में कितना उसका पुण्य बने जा रहा है, कमंडल में उसका भी पुण्य आ रहा है, ये चीज़ हमारे साथ साथ में घूम रही है. अपना कर्मंडल और एक साधु अपनी माला किसी को नहीं देता है, ठीक है ना. तो उसने अपना कमंडल जब देखा, हनुमान को पहले आशंका हो गई, मगर जब अप्सराओं ने बात की तो उसको पूरा पता चल गया. तो हनुमान जी ने उनको प्रणाम किया, तो बोले आओ मंत्रा ले लो. तो बोले मैं पहले मंत्र बाद में लूँगा, पहले तुम गुरु दक्षिणा ले लो. और गदा से सर फोड़ दिया और फिर उसके बाद में हनुमान जी वो पर्वत को लेकर आए. पर्वत को जब लेकर आए तो वहाँ पर वो पर्वत जैसे वहाँ ला के पटक दिया वहाँ, तो महाराज उसमें चार प्रकार की दवाइयाँ थी. उसमें था संजीवनी, विशल्यकरणी, और एक दवा थी उससे क्या हो जाता था कि कोई उसको दवा को सूंघ ले तो उसके हाथ कट गए, पैर कट गए, वो अपने आप आके जुड़ जाते थे.
दूसरी जो दवा थी उसको सुंघाने से जो मरा हुआ है वो जीवित हो जाता था। इसलिए राम ने कहा कि जितनी भी राक्षस की लाशें हैं उनको समुद्र में फेंक दे, क्योंकि ये संजीवनी जैसे वहाँ आके पटक देगा पर्वत तो सब राक्षस होश में आ जाएंगे उसके सुगंध से। और उसके बाद में एक दवा थी कि उसको कहते विशल्यकरणी, वो दवा सुंघाने से शरीर में जितने भी बाण धसे हुए अपने आप बाहर आ जाएंगे, कोई भी अस्त्र शस्त्र धसा है वो अपने आप बाहर आ जाते हैं, खुद अपने आप बाहर। और चौथी दवा थी उसको सुंघाने से सब घाव भर जाते थे, तो उसको लाने से ही जितने भी बंदर मरे हुए थे सब जीवित हो। तो इस तरह जो है तो राम जो है राम ने ही ज़्यादा चिंता किया लक्ष्मण का। मगर फिर उसके बाद में जब लक्ष्मण ने सोचा मैं तो कुछ सेवा नहीं कर पा रहा, राम जी को चिंता हो रही है बार बार, इसलिए वो अगले बार जन्म में फिर बलराम बन कर आए। और बलराम जी हरदम कृष्ण का ध्यान रखते, कृष्ण के ऊपर कोई संपत्ति कोई आपत्ति नहीं आए, कोई विपत्ति नहीं आए। ठीक है, ठीक है, आप सुना हम लोगों ने सात माइक हम लोगों ने सब जगह कथा सुनी है, लेकिन श्री रूप गोस्वामी को महाप्रभु जहाँ पर रूप शिक्षा की कथा बताई हमने वो कथा को नहीं सुनी है। ठीक है, इसलिए हम थोड़ी सी वो कथा को सुन लेते हैं, वो ट्रांसलेशन ऐसा भी करें। अभी हम लोग को जाना दर्शन करने के लिए, हम 10 मिनट में कथा खत्म कर देता हूँ, फिर हमको प्रसाद जल्दी पा करके अभी बहुत दूर हमको जाता है। ठीक है, इसलिए कहते श्री चैतन्य चरितामृत ग्रंथ में गुरुदेव कहते हैं ये जैसे भागवत में पंच प्राण है और शरीर का प्राण जो होता है वो सबसे कीमती होता है, कहते उसी तरह गुरुदेव कहते हैं चैतन्य चरितामृत में भी उसमें 5 प्राण है। इसलिए जो 5 प्राण मतलब 5 उसमें सब्जेक्ट है, जो सब्जेक्ट विशेष महत्व रखता है, कहते उसमें क्या किया है, कहते एक महाप्रभु श्री रूप गोस्वामी को जो शिक्षा दिया है, कहते एक रूप शिक्षा है, दूसरी है महाप्रभु सनातन गोस्वामी को जो शिक्षा दिया, कहते वो सनातन शिक्षा है, तीसरा है जो रथ यात्रा है जगन्नाथ का जो रथ यात्रा है, और जो चौथा है कहते उसमें राय रामानंद संवाद है, और जो पंचमा है कहते सार्वभौम भट्टाचार्य जो साथ में महाप्रभु का जो वार्तालाप हुआ है। इसलिए गुरुदेव कहते हैं कि जो 5 उसमें जो सब्जेक्ट हैं कहते चैतन्य चरितामृत में इसको कहते ये पंच प्राण गुरुदेव कहते हैं। इसलिए कहते ये चैतन्य चरितामृत में कहते जो पंच प्राण हैं, इसलिए चैतन्य चरितामृत हमारे संप्रदाय में इतने महत्वपूर्ण ग्रंथ है। कल हम सुन रहे थे ना जैसे ये रामचरित मानस को ये जो रामानंद जी संप्रदाय में ये सारे शास्त्र का इसको निचोड़ना है। इसलिए कहते हमारे जो गौड़िया संप्रदाय में प्रभुपाद कहते हैं कभी उन्होंने भक्त लोगों को प्रश्न किया बोले ऐसे कौन सा ग्रंथ है जगत से सारे ग्रंथ भले अंदर ध्यान हो जाए, ऐसे कौन सा एक ग्रंथ है जो एक ग्रंथ जगत में रह जाए और सारे ग्रंथों का जो अभाव को एक ग्रंथ पूरी कर दे। प्रभुपाद ने कभी प्रश्न किया शिष्य हो, किसी ने कहा वेद है, किसी ने कहा भागवत है, किसी ने कहा गीता है, सबके सब सब अलग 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 बात बताए, लेकिन प्रभुपाद ने कहा नहीं ये चैतन्य चैतन्य ग्रंथ है। यदि ये ऐसे के ग्रंथ हैं जो एक ग्रंथ पढ़ो और ये ग्रंथों को तभी पूर्ण रूप में कोई समझ सकता है जबकि कोई पहले सारे ग्रंथों को अध्ययन करे। गुरुदेव कहते सारे ग्रंथों को अध्ययन करने का बाद ये ग्रंथ की महिमा को पूरा कोई समझ सकता है। सार शास्त्र का जो सूत्र है कहते ये चैतन्य चरितामृत। इसलिए गुरुदेव कहते थे आपके महाराज कहते थे कहते मैं जब घर में था जब कभी मेरे को रोने का इच्छा करता था राम कथा में ये राम चरित्र मानस को मैं पढ़ पढ़ के रोता था। हाँ गुरुदेव कहते इसको पढ़ पढ़ के रोता था। आप लोग गुरुदेव कथा सुने होंगे, गुरुदेव राम चरित्र मानस ग्रंथ से बहुत सारे वहाँ श्लोकों को प्यार को गुरुदेव कोटेशन करते हैं और गुरुदेव बोलते थे महाराज जी बता रहे थे ना कोई कोई कहते अरे गोस्वामी तुलसीदास जी मायावादी थे, वो मायावादी थे, कहते नहीं मायावादी नहीं थे, कहते वो साक्षात
वाल्मीकि है, वाल्मीकि नहीं, दो बार उन्होंने गोस्वामी तुलसीदास का रूप धारण करके आए। आप भागवत का, गीता का, पुराण का, वेद का, फिर वो सारे हाँ जो श्लोकों को उन्होंने प्यार रूप में सबके सामने लिखे हैं, जिसको गीता में कहते हैं ममई बांस जीव लोग जीव भूत सनातन, उन्होंने उसमें लिखा ईश्वर अंश जीव अविनाशी अमर चेतन सहज सुख राशि। इसलिए जितने सारे और जो भगवान राम जो अयोध्या वासियों को जो सिखा दिया, अब भगवत गीता में और श्रीमद् भागवत में जो कृष्ण उद्धव जी को जो जो बात बताया, अब रामचंद्र जो अयोध्या वासियों को सिखा देते हैं, वो सब चीज़ वहाँ पर देखो सबसे सब वहाँ पर देखो। इसलिए बड़ी बाबा सुर दुर्लभ सद ग्रंथन गावा है, लब्धा सुदुर्लभ विदम बहुत उसका ये है। और भागवत में जो निर्देह माध्यम सुलभम सुदुर्लभम प्लवम सुकल्पम गुरु कर्णधारम, उसका भी वहाँ पर रामचंद्र जी सिखा देते हैं, उसका उसका प्यार है उस सबके साथ। इसलिए गुरुदेव है, इसलिए गुरुदेव बहुत सारे श्लोकों को वहाँ पर कोटेशन करते थे, कोटेशन वो वाल्मीकि वो रामचंद्र मानस से बहुत सारे कोटेशन करते थे। इसलिए गुरुदेव बोलते थे जब मैं घर में रहता था पहले सोचता था ये रामचरित्र मानस ग्रंथ ये सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ दुनिया में, ऐसे ग्रंथ हो ही नहीं सकता है। लेकिन अब गुरुदेव कहते हैं जब मैं मठ में आया, जब मैंने चैतन्य चरितामृत ग्रंथ को पढ़ा, जब चैतन्य चरितामृत ग्रंथ को पढ़ा, मैंने कहा हे भगवान पृथ्वी में तो ऐसे ग्रंथ है ही नहीं। गुरुदेव कहते थे कभी कभी श्लोक संस्कृत श्लोक समझना आसानी है, लेकिन ये चैतन्य चरितामृत ग्रंथ का प्यार का समझना बहुत बहुत कठिन है। इसलिए ये चैतन्य चरितामृत ग्रंथ इतने इतने महत्वपूर्ण ये चैतन्य चरितामृत ग्रंथ है, इसलिए उसमें जो रूप शिक्षा है ये एक विशेष टॉपिक है। इसलिए मेरे जो गुरुदेव है उसमें उन्होंने 31 ना 32 उपदेश उसमें गुरुदेव देकर गए, उसी में हमारे गुरुदेव ने जो रूप शिक्षा ग्रंथ जो शिक्षा है उसको उन्होंने विशेष करके हमारे गुरुदेव के उपदेश में ये रूप शिक्षा को उन्होंने विशेष करके उसको देखे गए अपना उपदेश ग्रंथ में। इसलिए कहते वहाँ भजन का पहले से लेकर के भजन का जो अंतिम तक साधु कैसे साधना भजन करनी चाहिए ये रूप शिक्षा में ठोस ठोस करके दिया हुआ, और उसको ऊपर में किलो प्रभुपाद का जो टीका है जो अनुभाष्य है उसमें तो अद्भुत अद्भुत उन्होंने बात बताई, अद्भुत अद्भुत बात बताई। इसलिए अगर कोई रूप शिक्षा को सही सही रूप में आप ये रूप शिक्षा को पढ़ लीजिए, समझो सारी ग्रंथ का जो निचोड़ है वो रूप शिक्षा में सारे ग्रंथ का निचोड़ की है। रूप गोस्वामी कौन है कहते रूप मंजर, उनको जब शिक्षा दे रहे कौन शिक्षा दे रहे कहते महाप्रभु, बोले महाप्रभु कौन है जो स्वयं कृष्ण राधा जी की भाव और अंग कांति को लेकर के आए हाँ और वो शिक्षा दे रहे रूप मंजरी गोस्वामी को, तब समझो वो शिक्षा कितने महत्वपूर्ण शिक्षा की हो। इसलिए आपके गुरुदेव ने ये रूप शिक्षा के ऊपर में उन्होंने क्लास दिया है, इसलिए आप ढूंढ लीजिएगा मिलता है, कभी आप सुनिएगा महाराज ने उसको ऊपर में उन्होंने एक क्लास दिया है। इसलिए गुरुदेव उसी क्लास में गुरुदेव कहते हैं हाँ, इसलिए कहते हम लोग कृष्ण बोले सही जीव अनादि बहिर्मुख अतएव माया कर दे संसार जीव। गुरुदेव को शिक्षा का ऐसे शुरू करते हैं, बोले कृष्ण बोले सही जीव अनादि बहिर्मुख। इसलिए कोई कोई गुरुदेव इसी ऊपर भी कहते हैं कहते कोई कोई कहते हैं जीव वैकुंठ से आगे, कहते नहीं बोले गुरुदेव कभी जीव कभी वैकुंठ से नहीं आता है, नहीं सब कृष्ण गीता में बोले जत गत्वा न निवर्तते तद्धाम करणो, जीव जहाँ जाने पर कभी वहाँ से नहीं गिरते हैं। अगर जीव कहते अगर जीव अगर वैकुंठ में जा करके फिर पतन हो जाएगा फिर वहाँ से आ जाएगा, फिर हम इतना साधन वजन क्यों कर रहे हैं, अगर फिर वहाँ जाकर फिर वहाँ आना पड़ता है। कोई कोई कहते भाई जय विजय में तो आ गए, कहते जय विजय में आ गए, कहते जय विजय जो आए हैं वो ठाकुर जी की इच्छा को पूरी करने के लिए भगवत सेवा में मदद करने के लिए वो आए हैं, उनको पतन नहीं है।
भगवान का जो लीला है, भगवान साधारण जीव को साथ में लीला नहीं करते हैं, लीला अपना परिकरों को साथ में लीला करते हैं। इसलिए कदर जीव आया कहाँ से, तो गुरुदेव कहते जो जीव है कभी तटस्थ शक्ति से ही प्रकट होता है जीव। इसलिए ये कारण दशा है विष्णु से ही कहते दो तरह का जीव आते हैं। कहते एक जीव तो जो भगवत राज्य में चले गए, जिनको पता भी नहीं, हाँ जिनको पता भी नहीं ये माया संसार में कोई स्थान है, जहाँ पर हम जैसे व्यक्ति जहाँ पर आकर के ये दुख कष्ट भोग करते हैं। और जो कुछ जीव है कहते इसी जगत में आ गए आकर के, और संसार में जो दुख कष्ट को हम भोग कर रहे हैं, संसार में जो दुख कष्ट को हम भोग कर रहे हैं। इसलिए कहते जीव वैकुंठ से नहीं आए, जीव कारण दशाए विष्णु से ही, ये दो जीव आते हैं। इसलिए गुरुदेव यहाँ पर कहते हैं कहते जो इसी जगत में जो भूल जो जीव भूल करके इसी संसार में आ गए, फिर जिसके लिए महाप्रभु रूप गोस्वामी को कहते हैं रजो ही समसंख्याता पार्थिव ही रह जाता। कहते हैं रूप जो भक्ति है एक रसा समुद्र है, जिसको रूप गोस्वामी ने भक्ति रसामृत सिंधु जिस ग्रस्तों को लेकर कहते हैं भक्ति भक्ति नहीं भक्ति एक रस है, भक्ति रस नहीं एक समुद्र है, और समुद्र नहीं हाँ कहते भक्ति रसामृत सिंधु ये एक अमृत है भक्ति, जिसका कोई आर पार नहीं भक्ति की हाँ। लेकिन महाप्रभु कहते हैं ये तो भक्ति एक रस समुद्र, लेकिन उसका एक बूंद केवल मैं तुमको चखवाना चाहता हूँ। उन्होंने जो एक बूंद जो दिया है और हमारे लिए तो बहुत है, हमारे लिए बहुत है। वैष्णव लोग उदाहरण देते हैं, जब वे रसगुल्ला खाते हैं ना, रसगुल्ला खाते समय देखना अगर ये दोनों धार से एक आध बूंद अगर कहीं टपक पड़े, रस अगर कहीं टपक पड़े तो वो चींटी के लिए क्या है, चटा चींटी के लिए चींटी के लिए भंडारा है। इसलिए उन्होंने तो महाप्रभु ने तो बिंदु बताए, लेकिन हम जैसे चटा चींटी के लिए वो एक है अथा है, हमारे लिए भंडारा है। इसलिए कहते वो जो जीव है जगत में संसार में जो जीव है, कहते जैसे धूल कणा को जैसे हम गिन नहीं सकते हैं, बारिश का बूंद को जैसे हम गिन नहीं सकते हैं, इस तरह उसी तरह इस जगत में इतने जीव है जिसको हम कभी गिन नहीं सकते, इतने जीव संसार में। और इससे पहले स्थावर और जंगम रूप में यहाँ पर दो तरह का जीव इसमें है, स्थावर जंगम दो तरह का जीव है। कहते उससे फिर किसी सौभाग्यवान व्यक्ति को कहीं ये मानव शरीर मिलता है, इसलिए इसको ये रामचरितमानस में कह रहे हैं देत ईस बिनु हेतु सनेही। अगर कोई बोले हमने बढ़िया कर्म किया तभी तो हमें मानव शरीर मिला, नहीं कर्म से नहीं मिला, भगवान कह रहे हैं देत ईस बिनु हेतु सनेही, समझो भगवान की बड़ी कृपा है हमें जो ये मानव शरीर मिल गया, क्योंकि जीव इतने जैसे रेती को गिन नहीं सकते हैं हाँ, जैसे बारिश का बूंद को गिन नहीं सकते हैं, कहते एक ग्लास पानी के अंदर में इतने बैक्टीरिया है, कहते पृथ्वी में इतने निशान तक भी नहीं है, और उसी हिसाब से मानव कितना है, बहुत कम है। इसलिए समझो बोले देत ईस बिनु हेतु सनेही, भगवान तो कैसे कृपा करके हमें ये मानव शरीर दे दिया है, उसका अंदर में जो मानव शरीर दिया ऐसे कुछ इंसान जो कि एकदम जंगली हाँ जंगल में नंगे रहते हैं, जिनका सभ्यता वगैरह कुछ पता ही नहीं, उससे बड़े सौभाग्यवान व्यक्ति थोड़े जो सभ्यता में आते हैं आ करके उसके अंदर में तो बहुत लोग कर्म में उनका रुचि है हाँ, उसमें अंदर उसका अंदर में कोई फिर वेद को मानते तो है, लेकिन जो वेद को मानते हैं केवल मुंह से मानते हैं, अपना काम में वो चीज में नहीं लाते हैं। उसका अंदर में बड़े सौभाग्यवान को कोई ज्ञान में किसको रुचि होता है, उसका अंदर में ज्ञानियों में है ना करोड़ों करोड़ों ज्ञानियों में कोई विरल व्यक्ति कोई ये भगवत भक्ति में आते, कोई विरल व्यक्ति भगवत भक्ति में आते, जो फिर भगवत भक्ति में आए गुरु जी कहते हैं उसमें बहुत सारे व्यक्ति जो नारायण भक्ति में चले गए,
उसमें जो सौभाग्य वाले व्यक्ति वही राम भक्ति में गए, उसमें जो सौभाग्यशाली व्यक्ति वो कृष्ण भक्ति में आए, फिर कृष्ण भक्ति में आने पर भी उसमें कोई द्वारकाधीश कृष्ण को भजन करते, उसमें कुछ मथुरे से कृष्ण को भक्ति करते हैं, और उसी में कोई सौभाग्यवान व्यक्ति इसमें आते हैं, कहते ये ब्रजनंदन कृष्ण भक्ति में आते हैं, कहते ब्रजनंदन कृष्ण भक्ति में भी बहुत चीज है, कहते उसमें एक सख्य रस है, उसमें एक बात्सल रस है, और उसमें एक श्रृंगार रस है। गुरुदेव कहते हैं उसमें भी जो सौभाग्यवान व्यक्ति है कोई उसको ये श्रृंगार रस में आते, जो श्रृंगार रस में जो आते हैं गुरुदेव कहते वो श्रृंगार रस में भी कुछ एक सकिया और एक परकिया है, एक सकिया उसमें एक परकिया है, इसलिए जो परकिया में जो आते हैं सकिया को छोड़कर जो परकिया में आते हैं वो परकिया तो अंदर में भी कोई चंद्रावली दल भी जाते हैं, और उसका अंदर में कोई सौ किसी किसी सौभाग्यवान व्यक्ति को फिर राधा रानी के गण में आने का सौभाग्य प्राप्त होता है। इसलिए कहते राधिका और दासी यदि है अभिमान शीघ्र मिले तबे गोकुल का, राधा रानी के पक्ष में आते हैं, कहते राधा रानी पक्ष में जो आने वाला व्यक्ति है उसमें भी कोई कोई विरल व्यक्ति जो महाप्रभु धारा में, ये महाप्रभु धारा में आना ये साधारण साधारण बात नहीं, इसलिए बोले जाओ भागवत पढ़ो वैष्णव स्थाने एकांत आश्रय कर चैतन्य चरण, चैतन्य भक्त रे तुम्हें नित्य कर संग तबे तुम्हें तुम्हें सिद्धांत तरंग। इसलिए कहते भागवत समझना तो किसकी अनुगत में हम पढ़े, बोले महाप्रभु का भक्त की अनुगत में, इसलिए अगर इसको पढ़ोगे तो फिर सिद्धांत का जो तरंग है रस का जो समुद्र है फिर उसमें प्रवेश करने का जीव को सौभाग्य मिलता है। इसलिए भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं जो व्यक्ति महाप्रभु की अनुगत्य में, इसलिए हमारे नरोत्तम दास ठाकुर कहते हैं इसलिए गौरव प्रेम रसारे से तरंगे चे बाडूबे से राधा माधव अंतरंग। इसलिए भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं जब हम महाप्रभु की धारा में आएंगे महाप्रभु के अनुगत्य में हमको एक साथ में दो स्थान मिलेगा, एक तो महाप्रभु का परिकर बन करके महाप्रभु को नित्य धाम में स्वत्य दीप में सेवा की प्राप्ति होगी, और एक साथ में हमको ब्रज में भी राधा कृष्ण की जुगल सेवा में रूप गोस्वामी के अनुगत्य में वहां पर कर सेवा अधिकार, एक साथ में आपको दोनों धाम की प्राप्ति होगी। जो महाप्रभु धारा में आए इसलिए रूप गोस्वामी कहते अनर्पित चरी चिराग करुणयाव तीर्ण कलौ समर्पित उन्नत उज्ज्वल रसान सब भक्ति श्रीराम। इसलिए जो सुभक्ति जो श्री है कहते ये महाप्रभु यही चीज को देने के लिए आए, ये महाप्रभु लाइन में अगर कोई आग्रह करे तो फिर तो उसको विशेष विशेष चीज प्राप्त होगी। इसलिए कहते इसको अंदर में समझो हम लोग बड़े बड़े भाग्यवान हैं, इसलिए हम लोग और किसी यद्यपि चार वैष्णव संप्रदाय है हर हम और किसी वैष्णव संप्रदाय में नहीं जा करके हम महाप्रभु को धारा में जो आ गए गुरुदेव कहते हैं बहुत बहुत सौभाग्यवान होते हैं, हम साधारण भाग्य से नहीं आए, साधारण भाग्य से अक्सर कह गुरुदेव कहते हैं कि तो महाप्रभु को धारा में जो आए हैं वो जरूर उनको श्रृंगार रस में कुछ है, कहते ना रस तल तल का रस उपासना होता है। अब जो महाप्रभु धारा में आए जब हम यही कथा सुन रहे हैं हम अपनी इच्छा से नहीं आ गए, इसलिए कहते ब्रह्मांड भ्रमते कौन भाग्यवान जीव गुरु कृष्ण प्रसाद पाए भक्ति लता भी, कहते भैया यहाँ जो कौन भाग्यवान बताए कोई सौभाग्यवान व्यक्ति वही कौन कौन है जिनको पूर्व पूर्व जन्म में भक्ति उनको की सुकृत जिसको है, जिसने भक्ति उन्मुख की सुकृत जिनको है, और भक्ति उन्मुख सुकृत भी तरह तरह का भक्ति उन्मुख सुकृति है। गुरुदेव कहते हैं जैसे गुरुदेव हमारा हृदय में तो भक्ति लता बीज को उन्होंने बोए हैं, इसलिए गुरुदेव बहुत बढ़िया उदाहरण देते हैं। गुरुदेव कहते हैं बो त्या दिया, अगर उसमें अगर खारी पानी दे दोगे तो मर जाएगा, गुरुदेव कहते खारी पानी किया, कहते अगर इसमें अगर ज्ञान की बात सुनोगे
ज्ञान कर्म की अगर उसमें पानी दो, मतलब ऐसे अगर भक्तों का संग करके फिर क्या होगा, फिर आपको जो भक्ति लता जो बीज है वो शुद्ध जो बीज वो गोलोक वृंदावन तक नहीं पहुँचेगा, वो दूसरे तरफ में जाएगा, वो ज्ञान कर्म का तरफ में जाएगा। इसलिए उसमें कौन सा पानी देनी चाहिए, कहते मीठा पानी दो, मीठा पानी दोगे तो बड़ी भेड़ हो। गुरुदेव कहते अगर उसमें पानी तो मीठा है, उसमें अगर अच्छा इसमें थोड़ा ये डाल दो, मिश्री डाल दो, थोड़ा उसमें नींबू डाल दो और उसमें थोड़ा क्या उसमें थोड़ा कर्पूर डाल दो, हाँ फिर उसमें कितना टेस्ट आएगा। फिर गुरुदेव कहते हैं फिर उसी तरह जो भक्ति लता जो बीज है, इसका मतलब अगर हम भक्तों का महाप्रभु भक्तों का संग अगर करेंगे, चैतन्य महाप्रभु का भक्त का संग करेंगे, हम महाप्रभु की कथा को अगर सुनेंगे, उसको अनुगत में अगर राधा कृष्ण कथा सुनेंगे, तो वो लता फिर तो जहाँ तक नहीं जाएगी, वो लता पूरा गोलोक वृंदावन फिर महाप्रभु धाम तक पहुँचेगा। इसलिए गुरुदेव कहते हैं हमको जो पानी है, इसलिए बोला है साधु संग साधु संग साधु संग सर्व शास्त्र गए। इसलिए कैसे साधु संग करनी चाहिए, फिर तो महाप्रभु का भक्तों का हमें संग करनी चाहिए, महाप्रभु का भक्त का संग। इसलिए गुरुदेव कहते हैं ये कान की जो दोना है ना, जहाँ तहाँ नहीं देनी चाहिए। विश्वनाथ चंद्र ठाकुर भी यही कहते हैं, कहते जो कान रूपी जो दोड़ा है सब जगह में मत दो, इसका मतलब है सब जगह में कथा मत सुना करो, सब जगह में कथा सुनोगे तो आपका जो भावना, इसलिए रघुनाथ दास गोस्वामी कहते हैं मन शिक्षा में अपित्यक्त्वा लक्ष्मीपति व्योमनयिनी। रघुनाथ दास गोस्वामी वहाँ पर कहते हैं हमको लक्ष्मी नारायण का जो भक्त है उनका संग मत करो, फिर आपको उनकी कथा सुनोगे तो आपको उधर खींच कर ले जाएगी, इसलिए उधर ही खींच कर ले जाएंगे। इसलिए हमको जो भक्तों का जो संग करनी चाहिए महाप्रभु की, इसलिए रूप गोस्वामी कहते सजातीय आशिक्त साधु संग सतवर, इसलिए सजातीय साधु संग करनी चाहिए। हम जिस धारा में आए, जिसको हम भजन साधन कर रहे हैं, ऐसे भक्तों का हमें संग करनी चाहिए, जहाँ जाने पर महाप्रभु भक्तों का संग, उनकी कथा उनकी अनुगत में कथा सुनो तो फिर तो वो भक्तिलता बढ़ेगी। इसलिए जहाँ तक कथा हो रही है, इसलिए फिर तो कथा जो हो रही है, जाओ बैठ जाओ, फिर तो आप भ्रमित हो जाओगे, फिर भ्रमित हो करके कभी ज्ञान की तरफ में अगर मुक्ति व्याघ्रा कील सर्वात्म गिलिनी, अक्सर करके देखना दुनिया में जितने भागवत कथा होती है ना, आप जितने अक्सर करके भक्ता को देखोगे सब ब्रह्मवादी है, अक्सर करके सब ब्रह्मवादी, जितनी कथा होगा सब निराकार निर्विशेष मुक्ति, अगर उनकी कथा सुनोगे तो क्या होगा, फिर आप रघुनाथ दास गोस्वामी कहते हैं फिर राधा कृष्ण सेवा में ब्रज भक्ति में नहीं जा सकते हो, फिर तुमको वही खींच करके उधर ही ले जाएंगे तुमको। इसलिए साधु सावधान कहते ना, साधु सावधान, इसलिए सावधान रहनी चाहिए। इसलिए साधु सावधान, इसलिए गुरुदेव गुरुदेव ये लेक्चर में बहुत अच्छी अच्छी गुरुदेव ने बात बताए हमको, कैसे भक्तों का संग करनी चाहिए, पानी कैसे देनी चाहिए, और भक्त कितने तरह का भक्त है, मूर्छित कथा है, निर्दोष कथा है, पार्षद देह प्राप्त भक्त कैसे, तीन तरह का भक्त गुरुदेव कहते हैं। इसलिए हमें कैसे भक्तों का संग करने पर हमारी भक्ति लता बीज सीधा गोलोक वृंदावन में पहुँचेगा, और इसी के ऊपर में प्रभुपाद जो टीका लिखते हैं, महाप्रभु जो रूप गोस्वामी को जो सीखा उस पर जो टीका लिखते हैं, अद्भुत अद्भुत उन्हें टीका लिखे हैं। इसलिए आप लोग जरूर ये रूप शिक्षा को आप जरूर पढ़िएगा। इसलिए मेरे गुरुदेव लास्ट में यही रूप शिक्षा को ही हमारे गुरुदेव को उपदेश में उन्होंने रूप शिक्षा को विशेष करके गुरुदेव मेरे गुरुदेव रूप शिक्षा को विशेष करके मेरे गुरुदेव वो उनका जो उपदेश है उसको बोल करके जरूर ये रूप शिक्षा को हमें पढ़नी चाहिए। साधन का जो फास्ट देख करके लास्ट तक स्थिति बताए, और साधना करते करते जैसे कभी कभी हमने अब पेड़ लगाया लेकिन उस आस पास में कभी कभी दूसरे दूसरे पेड़ निकल आता है, जो लोग धान का खेती लगाते हैं उनको पता है कि धान का वृक्ष जब होता है ना उसको पास में श्यामा चावल जिसको कहते हैं वो दूसरे पास में आता है, वो जो धान का जो वृक्ष इतने सुंदर है उससे ज़्यादा सुंदर वो वृक्ष होता है, ज़्यादा सुंदर होता है। कहते जो सही किसान है उनको पता है इसमें असली पेड़ कौन और नकली पेड़ कौन है, अगर वो नकली पेड़ को अगर उखाड़ दे नहीं,
जो असली पेड़ को जो रस मिलनी चाहिए, जो नकली जो श्यामा वृक्ष उस सारे रस को वही खींच लेता है और उसको दबा देता है। इसलिए जो सही किसान है वो पहले देखने में तो उसे सुंदर लगता है, वो उसको पहले से उखाड़ लेता है, उखाड़ करके फेंक देता है। फिर जो सही पेड़ को फिर वो पूरा के पूरा रस मिलता है। तो वहाँ प्रभुपाद कह रहे हैं जब हम भक्ति करते हैं, भक्ति को साथ साथ में कुछ आगाछा भी निकल आता है जिसमें क्या है कहते लाभ पूजा प्रतिष्ठा कहते सब चीज़ें आ जाती हैं। क्योंकि अगर आप देखो आप थोड़ी सी सही सही भजन करो सही हृदय से, आप देखिएगा सारा दुनिया लोग आपको पूजा करने लग जाएंगे, सारा दुनिया लोग आपको सेवा करने लग जाएंगे, सारा दुनिया आपको पीछे भागने लग जाएंगे, सारा दुनिया में जय जयकार होने लग जाए, बड़े बाबा तो भाई बजरंग जी हाँ, सारा दुनिया लोग आकर ये देखो वो देखो। कभी कभी जो साधक हो क्या करता है, जो मूल जो लता जानी चाहिए भगवान के चरण में पास में, ये चीज आ करके दूसरे दूसरे चीज आकर उसको और जानने उसको वहीं पर उसको लाभ पूजा प्रतिष्ठा में वहीं पर उसको दबा देते हैं और उससे बाहर नहीं निकल पाता है, बाहर नहीं निकल पाता है, फिर वही वो जीव वहीं पर फंस जाता है, फिर ऊपर नहीं बढ़ पाता। इसलिए वो जो उपदेशा ये जो जो रूप शिक्षा में एक एक करके वहाँ पर सारी चीज़ें बताया है, एक एक करके वो चीज़ किया किस चीज़ को हमें निकाल देनी चाहिए, किस चीज़ को रखनी चाहिए, कैसे ये भक्ति आगे बढ़ेगी, बहुत अद्भुत अद्भुत रूप शिक्षा है। इसलिए हम लोग वहीं पर गए थे, मैं तो गुरुदेव ने जो बहुत अच्छी क्लास इसको पर दिया और कहीं जाएंगे तो हम सुनेंगे इसको, इसलिए अब जरूर रूप शिक्षा को पढ़ना। इसलिए हम लोग वो स्थान पर गए थे दसवां है, वहाँ पे शिवलिंगों को देखा है ना, जिसको कहते औरंगजेब ने आकर के उसको तोड़ने के लिए कोशिश किया जहाँ से खून निकला है, तो यहाँ से खून निकला है, इसलिए ब्लड केम आउट औरंगजेब बिटवीन एक्स ऑन द शिवलिंग वेयर रूप गोस्वामी वहां इंस्ट्रक्टर रूप गोस्वामी या औरंगजेब हिट विद एक्स ऑन द शिवलिंग औरंगजेब देन ब्लड स्प्लटेड फ्रॉम द हेड ऑफ लॉर्ड शिवा द शिवलिंग। You can see there are two shivalingas there. One is the new one. Old one, yes, it has a ditch in there. You see it by the... Then the fire came from there. No, blood. Blood spurted from the shivalinga. Then Aurangzeb, he said, no, no more destruction. इसलिए हम लोग वो स्थान पर गए थे, इसलिए हम लोग बड़े सौभाग्यवान हैं जो कि बहुत बहुत अच्छे अच्छे स्थान पर गए हैं, बहुत अच्छे अच्छे स्थान पर गए हैं। और जो हम लोग प्रयाग में गए थे वहीं पर चैतन्य महाप्रभु, हम जब संगम में गए थे ना जहाँ स्नान किया, जब बल्लभाचार्य जी का गांव के उस तरफ में महाप्रभु जब इधर गए थे रूप गोस्वामी से क्या दिया था, उसमें बल्लभाचार्य जी भी महाप्रभु को नाव में बैठा करके अपना घर में ले गए थे, जब अडल ग्राम है देखा जमुना पानी कैसे, जब महाप्रभु जमुना पानी को दर्शन किया उनको वही पूरा उनको राधा जी के भाव विभावित होकर महाप्रभु ने वही पर उन्होंने छलांग लगाई, महाप्रभु छलांग जब लगाए फिर श्री बल्लभाचार्य जी बैठे, फिर महाप्रभु पकड़ करके हाँ महाप्रभु का प्रेम में एकदम विभोर हो रहे थे महाप्रभु, उनको फिर पकड़ करके बड़े सावधान से नाव में बैठा है, लेकिन महाप्रभु हृदय में तो प्रेम की लहरी उठ रहा था। हाँ महाप्रभु तो फिर उन्होंने ले गए अपना घर में ले गए, ले करके महाप्रभु के चरणों में उन्होंने दबाए, महाप्रभु उन्होंने सेवा किया। फिर बाद में महाप्रभु के आशीर्वाद से जब बल्लभाचार्य जब फिर जगन्नाथपुरी में आए तो उनको पहले बहुत बल्लभाचार्य जो बहुत बड़े विद्वान थे, बहुत इसलिए उनका टीका है भागवत उपर सुबोधिनी, नाम को सुबोधिनी लेकिन सुबोधिनी नहीं दुर्बोधिनी, बहुत पढ़न बहुत कठिन टीका है भागवत उपर में जो बल्लभ संप्रदाय के जो लोग उसको पढ़ते हैं। इसलिए बल्लभाचार्य जी इतने बड़े विद्वान थे, उन्होंने मायावाद को खंडन किया, ऐसे बुरी तरह से खंडन किया, तथा कथित वैष्णव लोगों ने 108 सोने की कलसी से उनको अभिषेक किया है, बल्लभाचार्य अभिषेक किया बल्लभाचार्य जी, बहुत बड़े विद्वान थे, अनुगमन थे तो विद्वान, जब जगन्नाथपुरी में आए उनको तो विद्वान था, लेकिन जब वृंदावन में आए जीव गोस्वामी के पास में जो भक्ति रसामृत श्लोक को लेकर के भुक्ति मुक्ति स्प्रिया पिशाच जावत
इस श्लोक ऊपर में जीव गोस्वामी का शास्त्रार्थ हुआ, उनको खनन कर दिया, खनन कर दिया वहां पर। फिर जो पुरी में आए, जब महाप्रभु का भक्तों को, तो विद्वान थे, फिर जो महाप्रभु का भक्तों को पास में जब आए, वहां तो एक से एक विद्वान है, रूप गोस्वामी जैसे, सनातन गोस्वामी जैसे, जीव गोस्वामी जैसे, राय रामानंद जैसे, स्वरूप दामोदर, इतने विद्वान महाप्रभु के, तो सब कोई ललिता, कोई विशाखा, रूप मंजरी, ये सब व्रति मंजरी, तो बड़े बड़े सब गोलोक वृंदावन के नित्य बड़े कह रहे हैं, उनको विद्या तो सामने, उन्हें लगा था भैया आप तो बुझ भी नहीं है। जब महाप्रभु का भक्तों का संग किया, पहले उनको बाल गोपाल, हाँ कृष्ण को बाल गोपाल रूप में उनको उसमें रुचि था, लेकिन महाप्रभु का भक्त का संग से उनको श्रृंगार रस की जब महिमा पता चला, हाँ उनको जब श्रृंगार रस की महिमा पता चला, फिर उनको लोभ हुआ है श्रृंगार रस में भजन करने के लिए। फिर उन्होंने गदाधर पंडित से, जगन्नाथपुरी में गदाधर पंडित से उन्होंने मंत्र ग्रहण किया है। इसलिए मैंने सुना उनका संप्रदाय में शिष्यों को तो बाल गोपाल के मंत्र प्रदान करते हैं, हाँ श्री कृष्ण शरण, लेकिन जो गद्दी में जो बैठते हैं उनको केवल जो उन्होंने जो मंत्र प्राप्त किया था, केवल ये मंत्र को जो गद्दी में बैठने वाले व्यक्ति इसको जप करते हैं, लेकिन जो शिष्यों को उन्होंने चलो बाल गोपाल। इसलिए हम वहाँ पर प्रयाग में हम लोग वहीं पर गए थे, लेकिन वहाँ समय नहीं होने का नाते हम लोगों ने उस कथा को हम सुन नहीं पाए, और हम जहाँ जहाँ पर गए उसको अगर ज़्यादा दिन लेकर के आओ, वहाँ पर तीन चार दिन रुको, फिर तो उस स्थान का, फिर तो सारे चीज़ को एक एक चीज देख सकते हैं, लेकिन हम लोग तो जल्दी आए, हम जल्दी जा रहे हैं, इसलिए जैसे अयोध्या में वहाँ भी और बहुत सारी चीज है, लेकिन और चित्रकूट में हमारे दिल्ली मठ से शायद चित्रकूट में कुछ दिन पहले से आए थे, बोल रहे थे कुछ लोग आने के लिए यहाँ पर, यहीं के हम लोग चार दिन लेकर के आए केवल चित्रकूट के लिए, और चार दिन यहीं पर रुक करके फिर यहीं से सीधा वो लोग फिर दिल्ली गए, केवल एक स्थान के लिए आए, चार दिन यहीं पर रुक करके फिर यहाँ के दर्शन के लिए वापस गए। इसलिए हरि अनंत हरि कथा निताय गौर ब्रह्मानंद, ओ हरे कृष्ण, नाउ यू कैन टेक प्रसाद।